Yes, students, first of all, I will discuss with you question paper set A. If you have set A, then take it out. If you don't have, then you can just listen the right answers. Because in next 9C, I have discussed already last week. Okay? First question of set A was, in the context of France, what was tile? Tile kya tha, beta? It was direct tax. Tile kya tha? Direct tax. Okay? What did the red cap worn by Saint Colette in France symbolize? Red cap kisko symbolize karti thi? Liberty. Democracy is based on the fundamental principle of political equality. Yahan pe pucha gaya hai political equality ka matlab kya hota hai? Last bench Karan bhi. Political equality ka meaning kya hai democracy ke according? Each adult citizen must have one vote and each vote must have one value. Yani ki agar ek country mein jitne bhi citizens hain, un sabhi citizens agar wo vote karte hain to unki vote ki value kya honi chahiye? Same. This will be political equality. Next is, who among the following was not the member of Constituent Assembly? Mahatma Gandhi. Question number 10. Napoleon crowned in which year? 1804. Ye match the column ka aapka sequence tha. Execution of Louis XVI. Kaun se year mein execution hua tha? 1793. National Assembly ne constitution jo hai wo kab prepare kiya tha? 1791. To iska right option kya tha? 10th ka B. Next hai. एक तरफ पॉलिटिकल पार्टीज थी बेटा, एक तरफ कंट्रीज थी, आपको इनको मैच करना था. ठीक है, जेनू पीएफ जिम्बाब्वे, कम्युनिस्ट पार्टी चाइना, पीआरआई मेक्सिको. तो इसका राइट ऑप्शन कौन सा था? सी. नेक्स्ट क्वेश्चन, असर्शन एंड रीजनिंग में, डेमोक्रेसी इनहांसेस द डिग्निटी, यानी कि डेमोक्रेसी जो है वो किसी भी सिटीजन की डिग्निटी को एनहांस करती है, इंक्रीज करती है. एंड पुअरेस्ट एंड द लीस्ट एजुकेटेड मस्ट हैव द सेम स्टेटस एज रिच. इसका मतलब क्या है? डेमोक्रेसी जो है रिच और पुअर के वाइड गैप को फिल करती है. तो इसका आंसर क्या था? ए. ए. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडिया इज अ रिपब्लिक, पीपल हैव सुप्रीम राइट टू मेक डिसीजन. दोनों, रिपब्लिक का मतलब क्या होता है? हेड ऑफ द कंट्री इज इलेक्टेड and it is not hereditary basis. लेकिन नीचे जो टर्म कौन सी है? वो सॉवरन की है. तो इसका मतलब इसका बी है. बी ऑप्शन का मतलब क्या हुआ? कि ए इज राइट बट आर इज नॉट द करेक्ट एक्सप्लेनेशन ऑफ ए. ठीक है, नेक्स्ट इज, द मेंबर्स ऑफ द फर्स्ट टू स्टेट्स एंजॉयड सर्टेन प्रिविलेजेस बाय बर्थ, दे वर रिस्पेक्टेड बाय द सोसाइटी. ये सी आना था, सी ऑप्शन था इसका. ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 30, दे वर रिस्पेक्टेड बाय द सोसाइटी. इसमें पूछा गया कि दोनों, क्या फर्स्ट और सेकंड स्टेट के जो लोग थे उनको थर्ड स्टेट या सारी सोसाइटी रिस्पेक्ट करती थी? तो हमने बताना है नहीं, बिकॉज उस टाइम पीरियड में फर्स्ट स्टेट उनसे टैक्स लेते थे, रिलीजियस टैक्स. तो दीज थर्ड स्टेट दे वर ओवरबर्डन, That's why they brought revolution. तो इसीलिए इसका C option है. ठीक है, next है, why did Louis XVI wanted to levy new taxes? इसका right option क्या था? Long years of war drained the financial resources of France. ठीक है, next is, into how many estates was the French society divided? Very easy, 3. Which estate bore the burden of taxes in France? 3. Which of the following was one of the major demand of the members of third estate? Meeting में demand क्या रखी थी उन्होंने? One person one vote, यानी कि हर person का अपना vote होना चाहिए. ठीक है, रवनीत late हो बेटा, रवनीत and ख्याति. हाँ जी, next is, people of which estate walk out? Walk out का मतलब होता है, yes, meeting जो है बिना king की permission के, walk out का मतलब होता है कि meeting से बाहर आ गए, hall से बाहर आ गए, third estate. South Africa was denounced by the entire world in 1994 because of
अपार्टहाइड, डिनाउंस का मतलब क्या होता है कि जितनी भी कंट्रीज थी, कुछ कंट्रीज ने साउथ अफ्रीका के, मैंने आपको एग्जांपल बताया था, क्रिकेट का एग्जांपल था कि हमारी इंडिया की क्रिकेट टीम साउथ अफ्रीका जाने से मना कर दिया था बिकॉज साउथ अफ्रीका देवर फॉलोइंग द पॉलिसी ऑफ अपार्टहाइड। डिनाउंस का मतलब होता है कि इंटरनेशनल मार्केट में काफी कंट्रीज ऐसी थी जिन्होंने साउथ अफ्रीका के साथ स्पोर्ट्स या किसी भी तरह से ट्रेड रिलेशंस जो हैं वो मेंटेन करने से मना कर दी, और यही रीजन है कि साउथ अफ्रीका ने फिर बाद में अपार्टहाइड पॉलिसी को छोड़ा और उसके बाद ये कंट्री क्या बनी, डेमोक्रेटिक कंट्री। विच ऑफ द फॉलोइंग प्रूव्स दैट द साउथ अफ्रीका वाज अनडेमोक्रेटिक कंट्री? फर्स्ट ऑप्शन, द पीपल वर डिवाइडेड ऑन द बेसिस ऑफ स्किन कलर, ठीक है। विच आर द फॉलोइंग फीचर्स ऑफ द साउथ अफ्रीकन कॉन्स्टिट्यूशन इंस्पायर डेमोक्रेट्स ऑल ओवर द वर्ल्ड? तो इसके लिए जो बेस्ट लाइन क्या है, इट हैज द फाइनेस्ट। फाइनेस्ट का मतलब ये ऐसा कॉन्स्टिट्यूशन है कि ब्लैक्स के साथ जो भी हुआ वो सारा कुछ भूल गए एंड दे ट्रीटेड वाइट इक्वली। वो करने को तो वो कुछ भी कर सकते थे, वो कर सकते थे जो ब्लैक्स, जो वाइट ने उनके साथ किया, बट ऐसा नहीं हुआ, इसलिए इस कॉन्स्टिट्यूशन को बेस्ट फाइनेस्ट कहा जाता है। देन विच ऑफ द फॉलोइंग डिस्क्रिमिनेटरी लॉ वॉज अबॉलिश बाय द साउथ अफ्रीकन गवर्नमेंट आफ्टर 1994? अपार्टहाइड, ठीक है। देन देयर इज अ स्टूडेंट ऑफ 9B, ही इज प्रिपेयरिंग हिज असाइनमेंट ऑन द टॉपिक कॉन्स्टिट्यूशन, हेल्प हिम टू अरेंज। इसमें क्या करना था, हमने इवेंट्स के अकॉर्डिंग दो कंट्रीज, यानी कि एक चैप्टर, लिसन, जब एक चैप्टर में आप अलग अलग कंट्रीज का पढ़ते हो तो दोनों की कंपैरेटिव स्टडीज से रिलेटेड आपको कई बार ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है। राघव दुग्गल, हाँ जी, इसमें सबसे पहले फर्स्ट जो ऑप्शन ईयर के अकॉर्डिंग है, दैट इज कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली वॉज सेटअप, पहले असेंबली बनी, देन कॉन्स्टिट्यूशन वॉज अडॉप्टेड, फिर क्या हुआ, कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट किया गया, ये दोनों है इंडिया से। देन इसके बाद फर्स्ट ऑप्शन, इंडिया बिकेम रिपब्लिक, कॉन्स्टिट्यूशन बना और उसके बाद इंडिया को रिपब्लिक डिक्लेयर किया गया, एंड इंडिया के बाद कौन सी कंट्री बनी, साउथ अफ्रीका, ठीक है। तो ये लास्ट में आना था, इसका राइट ऑप्शन क्या है, राइट ऑप्शन बी, ठीक है। देन क्वेश्चन नंबर 40, ये आपको ईयर वाइज जो है वो करने थे। ऑनलाइन स्टूडेंट्स, एनी डाउट? अभी तक मैंने बच्चे जितना डिस्कस किया है, एनी डाउट? नो, ओके। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये आपके मैथ्स का कॉलम से, जब भी बच्चे ऐसे मैथ्स का कॉलम्स आए ना, सबसे पहले उनके सामने ईयर लिखो, उसके बाद इट विल बी इजी फॉर यू टू मैच। राइन ऑफ टेरर का ईयर कौन सा, 1793 टू 1794। मीटिंग ऑफ स्टेट जर्नल, मीटिंग पहले हुई थी कि रिवोल्ट पहले हुआ था, पहले मीटिंग हुई, रिवोल्ट ऑफ 1789, देन लुई 16 बिकेम द रूलर ऑफ फ्रांस, तो इसमें सबसे पहले कौन सी इवेंट हुई, वो पहले रूलर बना, ठीक है। फोर्थ, तो चारों ऑप्शन में सबसे पहले फोर्थ, तो ऑटोमेटिकली जो फोर्थ है वो आपका राइट ऑप्शन होगा। आपने एक बार ईयर के अकॉर्डिंग उसको मैच कर लिया, रिकॉग्नाइज कर लिया, तो इट विल बी, कहीं पे भी फोर्थ नहीं है, सिर्फ बी ऑप्शन में फोर्थ पहले है, तो वो बी ऑप्शन विल बी द राइट। और उसके बाद सीक्वेंस, देन मीटिंग ऑफ ए स्टेट जर्नल, उसके बाद रिवोल्ट, एंड लास्ट में राइन ऑफ टेरर, ठीक है। सिलेक्ट द डीमेरिट्स ऑफ डेमोक्रेसी, इसमें क्या है, ऑप्शंस दिए गए थे मेरिट्स और एक है डीमेरिट का। इनस्टेबिलिटी बिकॉज लीडर्स कीप ऑन चेंजिंग, ये पंजाब में देख ही रहे हो आप, लीडर्स कीप ऑन चेंजिंग, ठीक है। मैरी एंटोनियो बिलोंग टू विच कंट्री, ऑस्ट्रिया। बॉर्दे एंड नांते पोर्ट्स बिलोंग टू विच कंट्री, फ्रांस। ब्रोकन चेन सिंबलाइज, ब्रोकन चेन यानी कि किसी को चेन से बांधा है और चेन टूट गई है तो ऑटोमेटिकली वो फ्री हो गया, एक्ट ऑफ बिकमिंग फ्री। Who framed draft of constitution in 1928? सबसे पहले किसने कॉन्स्टिट्यूशन की डिमांड रखी थी 1928 में, मोतीलाल नेहरू, फादर ऑफ पंडित जवाहरलाल नेहरू। हाँ जी, ये था सेट ए, एनी डाउट रिगार्डिंग सेट ए? ऑनलाइन स्टूडेंट्स एज वेल एज ऑफलाइन स्टूडेंट्स, किसी को कोई डाउट बेटा? No? Okay, next I am going to discuss set B. Question number 1. Who wrote influential pamphlet called What is the Third Estate? ABCA.
What was the literal meaning of sand culottes? Those without knee breeches. इसका मतलब जो knee breeches नहीं पहनते थे वो थे sand culottes. तो knee breeches पहनते कौन थे? कौन पहनते थे? Nobles. Jacobin club अपने आप को nobles से different show करना चाहते थे. That's why they started this kind of attire. Next is, in which of the following countries Russian minority find it difficult to get the right of voting? Estonia. Which of the following guiding values of Constitution of India means people have the supreme right to make decision? Sovereign. Sovereign का मतलब क्या होता है? India is free to make its own decision internal as well as external. अब है next is match the column. जब भी match the columns में है तो automatically अगर year दिए होंगे सामने तो it will be easy for you. Louis XVI ascended the throne. जितनी भी dates हैं सबसे पहले है. ठीक है 1774 ऑटोमेटिकली खुद सोचो आप तो इसका राइट ऑप्शन 1774 और अब आपने देख लिया कि ए का थर्ड तो दो ऑप्शन में ए का थर्ड बाकी इसको छोड़ दो इनमें से अब आपने देखना है सेकंड ऑप्शन क्या था स्टॉर्मिंग ऑफ बेस्टाइल कौन से ईयर में हुआ रेवोल्यूशन कौन से ईयर में हुआ 1789 बी का फर्स्ट अब बी का फर्स्ट है दोनों में से बी का फर्स्ट है तो राइट ऑप्शन कौन सा हुआ आपका डी देन सी का सेकंड नेपोलियन वाज डिफीटेड एट वाटरलू कौन से ईयर में हुई थी 1815 ठीक है देन क्वेश्चन नंबर 11 अब इसमें आइडियोलॉजी दी हुई है और उसका मीनिंग दिया हुआ है डेमोक्रेटिक रूलर्स आर इलेक्टेड बाय द पीपल बी का सेकंड तो इसमें से सब में से देखो बी का सेकंड कौन सा है या तो बी में है या सी में है तो इसमें से हमने ऑप्शन ढूंढना है उसके बाद सोशलिस्ट सोशलिस्ट आइडियोलॉजी क्या कहती है कि रिच और पुअर के बीच में गैप नहीं होना चाहिए ए का थर्ड ऑटोमेटिकली ए का थर्ड यहाँ पे है तो राइट ऑप्शन इज बी ठीक है नेक्स्ट क्वेश्चन एजर्शन चाइना इज नॉट कंसिडर्ड एज टू डेमोक्रेटिक नेशन ऑपोजिशन पार्टीज एंड प्रेस आर नॉट फ्री टू क्रिटिसाइज द गवर्नमेंट ए ऑप्शन सेकेंड क्वेश्चन सेकेंड जो है इसका एजर्शन का Apartheid was an oppressive system. It divided the people and labeled them on the basis of their skin color. It is also right. So, iska bhi A. Next is, ab ye dono statement jo dekho, period from 1793 to 1794 is referred as the Reign of Terror. Members of Jacobin Club belong to the less prosperous society. B. B. Kaun sa keh rahe ho? B option. Theek hai? नेक्स्ट क्वेश्चन विच ऑफ द फॉलोइंग इज ट्रू विद रिस्पेक्ट टू टाइथ टाइथ क्या था यहाँ पे इट वॉज अ टैक्स लेविड बाय द चर्च ऑन द फार्मर्स कई बच्चों ने इसको 1/6 किया ओरिजिनल जो है इसकी फिगर कितनी है 1/10 ठीक है नेक्स्ट थर्ड स्टेट कंसिस्टेड ऑफ फार्मर्स एंड मर्चेंट्स उन ऑप्शंस में से बेस्ट ऑप्शन देखना था आपने एक तरफ दिया था क्लर्जी नोबिलिटी किंग एंड हिज courtiers then farmers and merchants this extract is related to french revolution kitne bachcho ne ye galat kiya unhone likh diya russian are bacche dekho na ye jisne chapter ki reading ki hai usko hi pata hai kai bachcho ne maine khud dekha ki kaiyon ne a likha hua hai why haan ji next is who were not exempted from the burden of taxes third estate On which commodities people of third estate had to pay indirect tax? Tobacco and salt. Which of the following is a democratic feature of elections? Elections are regularly held after 5 years. Some members of the NPC are elected by the army. It is a non-democratic monarchical होता है kingship. नहीं किंगशिप मोनार्किकल होता है किंगशिप डेमोक्रेटिक डेमोक्रेटिक का मतलब होता है डेमोक्रेटिक कंट्रीज में जो डेमोक्रेटिक कंट्रीज होती है वहां पे मिलिट्री रूल नहीं एग्जिस्ट कर सकता कॉन्स्टिट्यूशनल कॉन्स्टिट्यूशन कभी नहीं कहेगा कि मिलिट्री की इंटरफेरेंस हो तो इसमें नॉन डेमोक्रेटिक आना बेस्ट मतलब इसका मतलब क्या है कि चार ऑप्शन है बेस्ट पॉसिबल आंसर आपने बताना था इंडियाज इलेक्शन आर डिफरेंट फ्रॉम दोज ऑफ चाइना इनमें से कौन सा ट्रू है ए ऑप्शन ट्रू था इन इंडिया All political parties are free to contest elections.
Whereas in China, only the Chinese Communist Party can contest or 8 allied parties can contest. So, ye jo hai, A option is the right one. From whom candidate in China have to take permission to contest election? Kisse permission leni padti hai? Communist Party. Yuk is a student of 9th A. उसको आपने हेल्प करनी है. सेम दोनों चैप्टर्स बताए थे. नंबर वन, सबसे पहले ऑप्शन, डॉक्टर बी आर अम्बेडकर बिकेम द चेयरमैन ऑफ ड्राफ्टिंग कमेटी. पहले कमेटी बनी, उसके बाद कमेटी बनी, उसके बाद पंडित नेहरू बिकेम द प्राइम मिनिस्टर ऑफ इंडिया. देन उसके बाद अफ्रीकन नेशनल कांग्रेस वॉज फॉर्म एंड नेल्सन मंडेला वॉज रिलीज फ्रॉम द जेल. ठीक है, राइट इन सीरियल ऑर्डर. सीरियल ऑर्डर का मतलब होता है कि सीक्वेंस आपने लिखना था. नंबर वन, सबसे पहले राइन ऑफ टेरर, लुई 16 एग्जीक्यूशन, डायरेक्टरी रूल, बेस्टाइल अटैक. कौन सा था सबसे पहले? राइन ऑफ टेरर, लुई 16 एग्जीक्यूटेड, डायरेक्टरी रूल, बेस्टाइल अटैक. बेस्टाइल, तो बेस्टाइल अटैक सबसे पहले फोर्थ में है, तो इट विल बी इजी फॉर यू टू सर्च. फोर्थ है तो ऑटोमेटिकली फर्स्ट ऑप्शन फोर्थ. उसके बाद लुई 16 एग्जीक्यूशन, देन राइन ऑफ टेरर, एंड थर्ड डायरेक्टरी रूल. ठीक है, नेक्स्ट इज, विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ फीचर ऑफ डेमोक्रेसी. चारों में से जो है वो बेस्ट ऑफ पॉसिबल क्या है? यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइज. आउट ऑफ द फॉलोइंग विच वॉज पैलेस ऑफ लुई 16? वर्साय. विच वर द फ्रेंच पोर्ट? Bordeaux. Red cap symbolize liberty. Well, out of the following, who was a woman member of Constituent Assembly? आप कुछ सोचो, प्रतिभा पाटिल तो रिसेंट प्रेसिडेंट थी तो वो तो हो ही नहीं सकता था. इंदिरा गांधी? नहीं. अहिल्या बाई तो 18th सेंचुरी में थी, है ना? तो राइट ऑप्शन दुर्गा भाई देशमुख. देन यस, तो ये आपके क्वेश्चन थे सेट ए एंड सेट बी. एनी डाउट regarding this? Online students, any doubt regarding this beta? No? Yes. So, आपका first term का syllabus जो है that has been over. ठीक है, अब हम हमारी जो next term है उसके according हमारा जो syllabus है that is फर्स्ट चैप्टर जो आपका सिविक्स का चैप्टर है दैट इज इलेक्शन. एंड टू चैप्टर्स वी ऑलरेडी वी हैव कंप्लीटेड दैट इज रशियन एंड राइज ऑफ हिटलर. ठीक है, वो हमने ऑलरेडी किए हुए हैं कि नहीं? रशियन रेवोल्यूशन एंड राइज ऑफ हिटलर. तो ये चैप्टर कंप्लीट करवाने के बाद आई विल रिवाइज दोज चैप्टर्स अगेन. ठीक है, तो नाउ आई एम गोइंग टू स्टार्ट चैप्टर इलेक्टोरल पॉलिटिक्स. This chapter is all about the elections of India. आज मैं आपको जस्ट इसकी पहले आउटलाइन बता रही हूँ कि इस चैप्टर में हमने क्या क्या पढ़ना है बेटा. ठीक है, इलेक्टोरल पॉलिटिक्स. नंबर वन, मीनिंग ऑफ इलेक्शन शुड बी क्लियर टू यू. ठीक है, आई कैन आस्क यू व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इलेक्शन, डिफाइन इलेक्शन, या इलेक्टोरल प्रोसेस क्या होता है. ठीक है, मीनिंग हम इसमें क्या डिस्कस करेंगे इस चैप्टर में, मीनिंग ऑफ इलेक्शन. देन नीड, Why do we need election? कंट्री में इलेक्शंस का होना क्यों जरूरी होता है? चाहे आप इसको नीड बोलो या इसको बोलो इंपॉर्टेंस. Why elections are important for any country? Imagine करो अगर इंडिया में इलेक्शंस ही ना हो तो क्या होगा? या जिस टाइम पीरियड में हमारी कंट्री में इंडिपेंडेंस से पहले जब इलेक्शंस नहीं होते थे तब हमारी कंट्री का क्या हाल था? ठीक है, वो हम इसमें डिस्कस करेंगे. देन फीचर्स ऑफ इलेक्शंस. फीचर्स, इसमें हमने बताना है कि हमारी कंट्री इंडिया के फीचर्स क्या हैं, कौन कौन से फीचर्स हमारी कंट्री के इलेक्शंस को डेमोक्रेटिक बनाते हैं. हम कहते हैं कि हमारी कंट्री डेमोक्रेटिक है. What makes our country's election democratic? तो हम फीचर्स भी बता सकते हैं. सेम है, वन एंड द सेम थिंग. अगर मैं आपसे ये पूछती हूँ कि दीज आर द फीचर्स ऑफ इलेक्शंस, ठीक है, या व्हाट मेक्स
डेमोक्रेटिक इलेक्शंस इन अ कंट्री, कौन से ऐसे फीचर्स हैं जो हमारी कंट्री के इलेक्शंस को डेमोक्रेटिक बताते हैं। ठीक है, ये तो हमने सारा जस्ट अपना डिस्कस किया कि इलेक्शंस के बारे में, लेकिन सबसे जरूरी क्या है कि आपको पता होना चाहिए प्रोसीजर। प्रोसीजर का मतलब क्या होता है, हाउ इलेक्शंस आर कंडक्टेड। इलेक्शंस कैसे कंडक्ट होते हैं, आप सभी बच्चों ने अभी तक आपके सामने कितने इलेक्शंस हुए हैं। ठीक है, इसमें क्या, अच्छा एक और चीज सुनो, फीचर्स और प्रोसीजर में मेजर डिफरेंस। फीचर्स आप जैसे मर्जी आगे पीछे लिख सकते हो, लेकिन प्रोसीजर और कंडक्टेड में क्या होता है, आपको स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना पड़ेगा। स्टेप बाय स्टेप कैसे, पहले आप बताओगे कि पार्टीज क्या करती हैं, अपने लीडर जो कंटेस्टेंट्स होते हैं उनको टिकट देती हैं। टिकट देने का मतलब क्या होता है, उनका नेम आपके सामने, ठीक है, आपके सामने अनाउंस करती हैं। अभी आपके सामने ही पंजाब के नेक्स्ट इलेक्शन होने वाले हैं, है ना, तो ये सारा प्रोसीजर आपके सामने, जब तक आपकी 9th कंप्लीट होगी तब तक आपके सामने पूरा इलेक्शन का प्रोसीजर जो है वो आपके सामने आ जाएगा। ठीक है, इसके बाद फिर हमने बताना है कि हमारी कंट्री में इलेक्शंस जो हैं उसका प्रोसीजर, प्रोसीजर का मतलब होता है फर्स्ट, यानी कि डेट से लेकर एंड तक, यानी कि जब इलेक्शंस की डेट अनाउंस हो जाती है, और एंड का मतलब होता है कौन सी पार्टी विनर। तो ये सारा प्रोसीजर हमने उसको पॉइंट वाइज और अकॉर्डिंग टू हमने सीक्वेंस बताया। इसमें आपने अगर कोई भी सीक्वेंस पहले आगे या पीछे कर दिया, इट मीन्स आपने प्रोसीजर और जो कंडक्शन है उसका जो स्टेप है वो मिस कर दी। तो ये बहुत ध्यान से आपने सारा जो है वो सुनना है। ठीक है, कंडक्टेड का मतलब क्या होता है, इलेक्शंस कैसे होते हैं। अब सपोज आप खुद सोचो, पहले आप क्या करते हो, रिवीजन टेस्ट होता है आपका, रिवीजन टेस्ट के बाद फिर क्या होता है आपके PT1, PT2, PT3, उसके बाद फाइनल एग्जाम। अगर मैं ये पूछूं कि हांजी बेटा आपके एग्जामिनेशन का मुझे स्टेप बताओ, आप पहले बता दोगे रिजल्ट, रिजल्ट के बाद बताओगे हाफ ईयरली, उसके बाद बताओगे PT1, तो दैट इज रॉन्ग। सेम हमने इसमें भी स्टार्टिंग से लेकर एंड तक का बताना है कि हमारी कंट्री में इलेक्शंस कैसे कंडक्ट होते हैं। इसके बाद हम और इस चैप्टर में क्या पढ़ेंगे, कंडक्ट करवाता कौन है, कौन करवाता है इलेक्शंस हमारी कंट्री में, इलेक्शंस जो हैं, वेरी गुड, इलेक्शन कमीशन, ईसी। इलेक्शन कमीशन मींस ईसी, फुल फॉर्म इज फिर हम पढ़ेंगे इलेक्शन कमीशन की पावर्स। पावर्स का मतलब क्या होता है कि इलेक्शन कमीशन हमारी कंट्री में उनके पास क्या क्या पावर्स हैं, कौन उनको इलेक्ट करता है। ठीक है, इलेक्शन कमीशन का कमीशन का मतलब होता है कि अलग अलग मेंबर्स होते हैं, लेकिन इनका हेड कौन है, दैट इज CEC, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, जो इनका हेड होता है CEC, चीफ इलेक्शन कमिश्नर जो इनका हेड है, जो सारे इंडिया में इलेक्शंस की रिस्पॉन्सिबिलिटी लेता है। और इसका जो मेन ऑफिस डिपार्टमेंट पूरी मिनिस्ट्री है वो कहाँ पे है, दिल्ली। दिल्ली में इलेक्शन कमीशन का प्रॉपर एक ऑफिस है और सारे इलेक्शंस कंडक्ट किए जाते हैं। अब आप मुझे ये बताओ कि हमारी कंट्री में कौन कौन से इलेक्शंस होते हैं जो इलेक्शन कमीशन कंडक्ट करवाते होंगे। नंबर 1, MLAs के इलेक्शन, वेरी गुड। MLAs के इलेक्शन के लिए बाउंड्री क्या है, स्टेट। ठीक है, सेकेंड लोकसभा इलेक्शंस, लोकसभा के लिए किनको इलेक्ट करना पड़ता है, MPs कौन होते हैं, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। ठीक है, MPs इलेक्ट होंगे और उसके बाद मेजोरिटी बनेगी, मेजोरिटी में जो सी कोई भी पार्टी जीतेगी उस पार्टी के जो लीडर हैं दैट विल बी इनवाइटेड बाय द प्रेसिडेंट टू बिकम द प्राइम मिनिस्टर। इसका मतलब क्या है, आप खुद सोचो इलेक्शन कमीशन कितना पावरफुल होगा कि अपने टाइम में अगर उन्होंने इलेक्शंस करवाने हैं तो वो प्राइम मिनिस्टर के इलेक्शंस करवाते हैं। इट मींस इलेक्शन कमीशन हमारी कंट्री में क्या है, पावरफुल एंड इंडिपेंडेंट। इंडिपेंडेंट का मतलब क्या है, नो डाउट दे आर अपॉइंटेड बाय द प्रेसिडेंट बट वंस दे आर अपॉइंटेड दे आर फ्री टू टेक एनी डिसीजन। इट मींस ऑल ओवर द वर्ल्ड हमारी कंट्री में इलेक्शन कमीशन जो है दैट इज मोस्ट पावरफुल। ये किसी भी तरह से किसी के अंडर नहीं है, अंडर प्रेशराइज जो है। सपोज अगर पार्टी या मेजोरिटी में क्या होता है, कई बार कोई पॉलिटिकल पार्टी सपोज इलेक्शंस में कुछ किसी भी तरह के कोई भी माल प्रैक्टिसेस होती हैं, रिगिंग होती है, बूथ कैप्चरिंग होती है,
तो ऐसे में इलेक्शन कमीशन कैन टेक एनी एक्शन अगेंस्ट एनी एमपी और एमएलए अगर इनके पास प्रॉपर प्रूफ होता है, और अगर इनके पास प्रॉपर प्रूफ होगा तो अगर वो जीत भी गया, जीतने के बाद उनकी सीट क्या हो जाएगी, कैंसल हो जाएगी, और उस जगह पे फिर क्या करवाने पड़ेंगे, इलेक्शंस द्वारा इलेक्शंस करवाने पड़ते हैं। फिर हम पढ़ेंगे ये द्वारा इलेक्शन, जब अगर द्वारा इलेक्शन करवाए जाएंगे एक पर्टिकुलर जगह पे तो उसको क्या बोलते हैं, दैट इज टाइप। फिर हम डिस्कस करेंगे टाइप्स, टाइप्स का मतलब क्या होता है, इलेक्शन कितने तरह के होते हैं, ठीक है। तो दैट इज ऑल अबाउट दिस चैप्टर इलेक्टोरल पॉलिटिक्स। ये तो हम मैंने आपको सारे बताए हैं जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा गया है, लेकिन क्या एग्जैक्टली हमारी कंट्री में ईच एंड एवरीथिंग इज फाइन, नो। तो फिर हम डिस्कस करेंगे प्रॉब्लम्स, प्रॉब्लम्स रिगार्डिंग इलेक्शंस, कि हमारी कंट्री में इलेक्शंस के रिगार्डिंग क्या क्या प्रॉब्लम्स है, ठीक है। और जब प्रॉब्लम होती है तो उसका क्या होता है, सॉल्यूशन, प्रॉब्लम के बाद सॉल्यूशन, कि अगर हमारी कंट्री में इलेक्शंस की प्रॉब्लम्स हैं तो हम उनको कैसे सॉल्व कर सकते हैं, और या फिर कॉन्स्टिट्यूशन में कौन कौन सी प्रोविजंस हैं कि अगर इलेक्शंस में ऐसी प्रॉब्लम आती हैं तो उनको कैसे सॉल्व किया जाए। तो दैट इज ऑल अबाउट दिस इलेक्टोरल पॉलिटिक्स, ठीक है। तो वी हैव टाइम, तो आई एम गोइंग टू डिस्कस फर्स्ट ऑफ ऑल मीनिंग, ठीक है। हाँ जी बेटा, सबसे पहले इलेक्शंस जो है इसका मीनिंग आप नोट करो, ये 1 मार्क के अकॉर्डिंग, ठीक है। क्योंकि अब आपने जो भी लिसन, अब आपने जो भी करना है दैट विल बी अकॉर्डिंग टू सब्जेक्टिव। सब्जेक्टिव का मतलब क्या होता है, आपने सारा डिटेल में नोट करना, डिटेल में नोट करने का मतलब है कि लॉन्ग क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग आपने प्रिपेयर करना है, 3 मार्क्स 5 मार्क्स, एनी क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड इन डिटेल, ठीक है। तो उसके लिए आपको हर टर्म का मीनिंग, उसकी एक्सप्लेनेशन, और जितने भी आप पॉइंट्स करते हो हर पॉइंट के अकॉर्डिंग आपने उसकी एक्सप्लेनेशन लिखनी है, ठीक है। फर्स्ट ऑफ ऑल डिफाइन इलेक्शंस और व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इलेक्शन। अब इलेक्शन बच्चे क्या होता है, इलेक्शन इज द प्रोसेस, एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें पीपल इलेक्ट देयर रिप्रेजेंटेटिव्स, वेरी इजी। तो व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इलेक्शन, इलेक्शन इज द प्रोसेस बाय विच पीपल इलेक्ट देयर रिप्रेजेंटेटिव्स बाय यूजिंग राइट टू वोट, वेरी गुड। इलेक्शन इज द प्रोसीजर और प्रोसेस थ्रू विच पीपल इलेक्ट देयर रिप्रेजेंटेटिव्स through or by using voting rights, ठीक है बेटा। अब सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे टाइप्स, इलेक्शन जो है वो कितने तरह के हैं। हम अपनी कंट्री की बात कर रहे हैं क्योंकि हमने इंडिया के बारे में बताना है, तो जनरली हमारी कंट्री में जो इलेक्शंस हैं दीज आर ऑफ 3 टाइप्स। जनरल हमारी कंट्री में जो इलेक्शंस होते हैं उनकी 3 टाइप्स हैं बेटा। नंबर 1 जनरल इलेक्शंस, ठीक है। नंबर 2 मिड टर्म, इलेक्शंस, एंड नंबर 3 बाय इलेक्शन। ठीक है, नंबर 1 जनरल इलेक्शन, नंबर 2 मिड टर्म, एंड नंबर 3 बाय इलेक्शन, BY बाय इलेक्शन। अब इसका मीनिंग क्या होता है, नॉर्मली हमारी कंट्री में जो इलेक्शंस होते हैं, अगर हम बात करें लोकसभा, तो लोकसभा की टर्म कितनी है बेटा, 5 इयर्स। लोकसभा की टर्म है 5 इयर्स। इसका मतलब हमारी कंट्री में जो एमपीज हैं या प्राइम मिनिस्टर हैं उनकी टर्म कितनी है, 5 इयर्स। तो जब हमारी कंट्री में इलेक्शंस करवाए जाते हैं, 5 इयर्स के लिए इलेक्शंस करवाए जाते हैं, उन इलेक्शंस को बोलते हैं जनरल इलेक्शंस। सपोज दिल्ली के इलेक्शन, हमारी पूरी कंट्री के लिए जो लोकसभा के इलेक्शंस हैं, टोटल हमारी जो सीट्स हैं वो हैं 545, लेकिन इसमें से हमने टोटल कितनी लेनी है, 543 प्लस 2,
ये टू जो है इनके इलेक्शन नहीं होंगे बिकॉज दीज टू आर नॉमिनेटेड बाय द प्रेसिडेंट. ये जो दो हैं, दो मेंबर जो हैं, ये भी एमपी हैं, बट दीज आर नॉमिनेटेड बाय द प्रेसिडेंट. इसका मतलब जब हमारी कंट्री में लोकसभा के इलेक्शंस होंगे तो पूरी कंट्री को कितने पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे, कितने पार्ट्स में डिवाइड करेंगे, 543 पार्ट्स को क्या बोलते हैं, इलेक्टोरल एरिया, या हम क्या कहते हैं, कॉन्स्टिट्यूएंसी. आपने सुनी है ये टर्म कॉन्स्टिट्यूएंसी. फिर से मीनिंग ऑफ इलेक्शन क्या है, इलेक्शन इज अ प्रोसेस थ्रू विच पीपल इलेक्ट देयर रिप्रेजेंटेटिव बाय यूजिंग देयर वोटिंग राइट. टाइप्स की बात करें तो इलेक्शंस आर ऑफ थ्री टाइप्स. नंबर वन जर्नल इलेक्शंस. जर्नल इलेक्शंस हम बात कर रहे हैं लोकसभा की, तो दीज आर कंडक्टेड फॉर 5 years. लोकसभा में टोटल सीट्स आपने याद रखनी है कितनी होती हैं, टोटल सीट्स कितनी होती हैं, 545. लेकिन टू आर नॉमिनेटेड. नॉमिनेटेड का मतलब होता है उनके इलेक्शंस नहीं होते हैं, इनको प्रेसिडेंट जो है वो नॉमिनेट करते हैं. आगे हम पढ़ेंगे लेकिन अभी तक आप सिर्फ इतना याद रखो कि 543 यानी कि पूरी कंट्री को 543 पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं, और इस डिवीजन को क्या बोलते हैं, कॉन्स्टिट्यूएंसी. यानी कि जब हमारी कंट्री में लोकसभा के इलेक्शंस होंगे तो पूरी कंट्री को 543 कॉन्स्टिट्यूएंसीज में डिवाइड कर दिया जाएगा, ठीक है. और उसके बाद जो विनर होंगे वो उस कॉन्स्टिट्यूएंसी के क्या बनेंगे, क्या बनेंगे, एमपीज, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट. इसको क्या बोलते हैं, जर्नल इलेक्शन. इसका मतलब प्राइम मिनिस्टर भी एक एमपी है. पहले प्राइम मिनिस्टर जो थे वो प्राइम मिनिस्टर बनने से पहले वो भी क्या है, एमपी. यानी कि वो भी 543 किसी एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में से जीते होंगे, और जीतने के बाद वो सबसे मेजोरिटी पार्टी होगी और उस पार्टी के वो लीडर थे, इसीलिए बाद में वो क्या बने, प्राइम मिनिस्टर, ठीक है. तो ये है जनरल इलेक्शन. अब क्या होता है, जैसे आपने पंजाब में देखा अचानक से सीएम ने क्या कर दिया, रिजाइन कर. अब कई बार तो क्या होता है, अब इमीडिएटली इन्होंने न्यू सीएम अनाउंस कर दी. लेकिन अगर इंडिया की बात हो, इंडिया में भी सपोज अगर ऐसा हो जाए और उनके पास कोई भी कैपेबल कंटेस्टेंट या कैपेबल लीडर ना हो पीएम बनने के लिए, तो क्या होगा, पूरी की पूरी लोकसभा क्या हो जाएगी, डिसॉल्व. सपोज 2 साल हो गए हैं, 2 साल के बाद, ठीक है, प्राइम मिनिस्टर रिजाइन कर देते हैं, उनके पास कोई भी कैपेबल लीडर नहीं है, तो टर्म यानी कि वैसे तो उनकी टर्म कितनी थी, 5 years, लेकिन 2 years के बाद डिसॉल्व. डिसॉल्व होने का मतलब क्या होता है, लोकसभा खत्म हो जाएगी, जो एमपी थे या जो प्राइम मिनिस्टर है उनकी पोस्ट खत्म हो जाएगी और कंट्री में फिर से इलेक्शन करवाने पड़ेंगे. उसको बोलेंगे मिड टर्म इलेक्शन. मिड टर्म का मतलब क्या होता है, टर्म की एक्सपायरी. एक्सपायरी कितनी थी, 5 years, लेकिन एक्सपायरी से पहले ही लोकसभा डिसॉल्व हो गई तो उसको बोलते हैं मिड टर्म इलेक्शंस. तो क्या होते हैं मिड टर्म इलेक्शंस, मिड टर्म इलेक्शंस आर कंडक्टेड इफ लोकसभा इज डिसॉल्व बिफोर इट्स टर्म, ठीक है. अगेन आई एम रिपीटिंग, मिड टर्म इलेक्शंस आर कंडक्टेड इफ लोकसभा इज डिसॉल्व बिफोर इट्स टर्म, यानी कि टर्म से पहले ही अगर वो डिसॉल्व हो जाती है तो उसको बोलते हैं मिड टर्म इलेक्शन. मैं इंडिया की बात कर रही हूँ, ऑल ओवर इंडिया की बात कर रही हूँ, कि अगर लोकसभा 5 years कंप्लीट होने से पहले ही डिसॉल्व हो जाए तो कंट्री में दोबारा से इलेक्शन होंगे, इनको बोलते हैं मिड टर्म इलेक्शन. मिड टर्म इलेक्शन आर कंडक्टेड इफ लोक द टर्म ऑफ लोकसभा इफ द टर्म ऑफ लोकसभा और लोकसभा इज डिसॉल्व बिफोर इट्स टर्म, ठीक है. रेस्ट आई विल डिस्कस टुमारो बेटा, ठीक है. एनी डाउट बेटा. तो थैंक यू हैविश.